ये जो आपको ₹20 में मिलने वाली छोटी-सी टैबलेट आपको दिख रही है, ये वैसलोटेनिम जी है। इसका जो कंटेंट है प्रेडनिसोलोन। प्रेडनिसोलोन एक स्टेरॉइड होता है जो काफ़ी कॉमनली यूज़ किया जाता है डॉक्टर की ओर से और पेशेंट की ओर से भी। याद रखिए स्टेरॉइड कभी भी हो डॉक्टर की सलाह या पर्ची के बगैर इस्तेमाल ना करें। ये जो होती है आपको खाँसी जहाँ कंट्रोल नहीं हो रही है वायरल इन्फेक्शन के बाद दिया जाता है। जहाँ पर बुखार ज़्यादा होती है तभी भी दिया जा सकता है। और याद रखिए नेफ्रोटिक सिंड्रोम जहाँ किडनी का इन्फेक्शन होता है और ये कोर्स किया जाता है और आहिस्ता-आहिस्ता टेपर करके बंद किया